Hello, my dear students. Good morning. Jai Shri Krishna. Myself, Raju sir, and I heartily welcomes to you in my educational YouTube channel, M Education. So, dear students, currently we are discussing about the redox reaction, and we already discussed the topic of redox on the basis of the transformation of oxygen and hydrogen, on the basis of transformation of electron, and in our previous lecture we discussed about the competitive electron transfer method on the basis of the reactivity of metals. Clear? And I hope all of you easily understand that topic in that lectures. Now today we are going to discuss the most important point of this chapter. Actually, our next topics of this chapter is totally dependent on this topic, and that is the rules of oxidation number. It means to find out the oxidation number of any element of the compound, what we have to do, which rules we have to follow, right? So today we are going to discuss the rules to find the oxidation number of any species of compound. कैसे हमें ऑक्सीडेशन नंबर फाइंड करना होगा, बहुत सारे क्वेश्चंस ये टॉपिक में से पूछे जाते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी, राइट? सो सबसे पहले आपको ये दिमाग में क्वेश्चन आने वाला है बच्चों कि हमें क्यों ऑक्सीडेशन नंबर फाइंड करना होगा, क्यों हम सिर्फ हाइड्रोजन ऑक्सीजन ट्रांसफर मेथड के बेस पे या तो इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर मेथड के बेस पे क्यों हम रेडॉक्स रिएक्शन डिसाइड नहीं करते? क्योंकि अभी मैं आपके सामने एक एग्जांपल रखने वाला हूं। अगर मैं वो एग्जांपल आपको दूंगा और मैं पूछूंगा कि बच्चों ये रेडॉक्स रिएक्शन है कि नहीं, एंड इफ दैट इज रेडॉक्स रिएक्शन देन विच वन एक्ट एज ए ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, विच वन एक्ट एज ए रिड्यूसिंग एजेंट, विच वन इज ऑक्सीडाइज, विच वन इज रिड्यूस्ड, यू कैन नॉट गिव मी द प्रॉपर आंसर. सो लेट्स सी द एग्जाम्पल. Suppose I have the compound K2CR2O7, potassium dichromate. K2CR2O7, potassium dichromate. When it is react with the FeC2O4, in presence of H2SO4, then it will give CR2O3 plus Fe2SO4 thrice plus CO2 plus K2SO4 plus H2O. These are the products of this reactions. So you can see here when actually this is not balanced reaction, but these are the products: K2CR2O7 ferrous oxalate, FeC2O4, K2CR2O7 is potassium dichromate, H2SO4 sulfuric acid, CR2O3 chromium trioxide, ferric sulfate FeS2SO4 thrice, carbon dioxide, potassium sulfate K2SO4 and H2O. These are the products, these are the reactants of this reaction. So the question is, this reaction is redox or not? So you cannot give me the proper answer with confidence. आप देख सकते हो, आप बोल सकते हो सर या तो ये रेडॉक्शन है या तो नहीं. अगर आप ऐसे ही बोल देते हो कि सर ये रेडॉक्स है, तो आप हो सकते हो कि आप सही भी हो और गलत भी हो सकते हो, मगर आप कॉन्फिडेंटली ये नहीं बोल सकते कि ये रेडॉक्स है कि नहीं, क्योंकि हमने जो भी टॉपिक डिस्कस किया हुआ है ऑक्सीजन हाइड्रोजन ट्रांसफर मेथड एंड इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर मेथड, उनके बेस पे ये आंसर नहीं दे सकते हम, क्योंकि ये देख के हमें कंफ्यूजन हो जाएगा. Because you can see here, in all of this reactant and in all of these products, oxygens are present. So how can we judge the oxygen transformation? How can we judge the electron transformation in given this all of these reactants and products? There are so many molecules of reactants and products are possible in this given reaction. So how can we judge? So to judge the redox reaction, whether it is redox reaction or not, to judge the reaction, we have to follow the oxidation numbers rule. हमें oxidation number के rule को follow करना होगा, हमें सब element के oxidation number find करने होंगे. अगर आप oxidation number find कर लेते हो,
तो चौथी डेफिनेशन है जो ऑक्सीडेशन रिडक्शन वाली, वो आपको देखने को मिलेगी। आपको कई स्पीसीज ऐसे भी देखने को मिलेंगे जिसमें ऑक्सीडेशन नंबर इंक्रीज हो रहा होगा। इट मींस यू कैन सी इन दिस रिएक्शन इन सम एलिमेंट्स ऑक्सीडेशन नंबर इंक्रीज्ड, इन सम एलिमेंट्स यू कैन सी द ऑक्सीडेशन नंबर डिक्रीज्ड, और सम एलिमेंट्स कैन नॉट चेंज द ऑक्सीडेशन नंबर ड्यूरिंग द प्रोसेस। तो कहीं एलिमेंट्स ऐसे भी होंगे जिसमें कोई ऑक्सीडेशन नंबर चेंज नहीं होगा बच्चों, कोई ऐसे भी होंगे जिसमें ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ गया होगा रिएक्टेंट से प्रोडक्ट के साइड। जैसे कि मैं एक एग्जांपल देता हूं आपको तो आपको समझ में आ सकता है शायद। यहां पे आप देखोगे तो Fe प्लस 2 ऑक्सीडेशन नंबर है। कैसे फाइंड किया मैंने, मुझे पता है, जब आप ये रूल कंप्लीट कर लोगे तो आपको भी आ जाएगा, ये मेरी गारंटी है। ठीक है, यहां पे Fe का ऑक्सीडेशन स्टेट है प्लस 3, सो यू कैन सी हियर दिस इज द ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ Fe प्लस 2, हियर ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ Fe प्लस 3, सो द ऑक्सीडेशन रिएक्शन means the species in which the oxidation number increased, then it can show the redox reaction, oxidation reaction. So you can see the Fe is oxidized in Fe plus 2 to Fe plus 3 because oxidation number increase. In K2Ca2C1 you can see the oxidation number of chromium is 6, where oxidation number of chromium is 3 here in product. कैसे निकाला मुझे पता है, आपको नहीं पता, ये आपको सीखना होगा, ये रूल के बेस पे मैं आपको ये सिखाऊंगा। आप देख सकते हो यहां पे क्रोमियम को ऑक्सीडेशन नंबर 6 होगा, यहां पे क्रोमियम का ऑक्सीडेशन नंबर 3 होगा, तो यहां पे आप देख सकते हो ऑक्सीडेशन नंबर कम हो गया, डिक्रीज हो गया। सो इफ डिक्रीज द ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ एलिमेंट देन इट कैन शो द रिडक्शन रिएक्शन। तो यहां पे K2Ca2C1 का ऑक्सीडेशन हो गया, Fe का सॉरी K2Ca2C1 का रिडक्शन हो गया क्योंकि ऑक्सीडेशन नंबर कम हो गया। Fe show the oxidation reaction because here oxidation number increased. Also the oxidation number of carbon is plus 3 here, where here oxidation number of carbon is plus 4 here in CO2. So also oxidation number of carbon increased in this process. So also C2O4 minus 2 ion oxidized. So this reaction is very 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 most typical reaction to consider the oxidation and reduction half reactions. So to solve the question, to solve the reactions in this reaction, which one is oxidizing agent, which one is reducing agent, which one is oxidized, which one is reduced, to get the answer of this question, we have to follow the oxidation numbers rule. So first of all, we have to find the oxidation number and then after we can solve the questions. हम बहुत सारे ऐसे एग्जांपल देखने वाले हैं बच्चों, डोंट वरी, आपको भी मैं देने वाला हूं ये क्वेश्चन, आपको भी सोल्व करना होगा, मगर उससे पहले आपको एक काम आना चाहिए और वो है ऑक्सीडेशन नंबर कैसे फाइंड करते हैं, राइट। So now I hope you can understand why we have to learn the rules for the finding the oxidation number of any species in compound, right? So let's discuss the first point. What is oxidation number? What is oxidation number? Actually, oxidation number is the charge which is acquired by the species. कोई भी स्पीसीज या तो आयन में जितना चार्ज होगा उस पे, वो चार्ज उसका ऑक्सीडेशन नंबर कहलाएगा। ठीक है, लाइक जैसे कि मेरे पास Na प्लस है, तो Na प्लस में कौन सा चार्ज है बच्चों, यहां पे प्लस 1 है, तो Na प्लस का ऑक्सीडेशन नंबर हो गया प्लस 1। ठीक है, सपोज मेरे पास Al प्लस 3 है, तो बच्चों यहां पे एल्यूमिनियम पे कौन सा चार्ज है, प्लस 3, तो ये हो गया प्लस 3। ठीक है, सपोज मेरे पास यहां पे O माइनस 2 है, तो कौन सा चार्ज है यहां पे, माइनस 2, तो ऑक्सीजन O माइनस 2 का ऑक्सीडेशन नंबर हो गया माइनस 2। दिस इज द ऑक्सीडेशन नंबर एक्चुअली, रेडी। सो यू कैन सी हियर दिस इज द डेफिनेशन ऑफ ऑक्सीडेशन नंबर। ऑक्सीडेशन नंबर इज इक्वल टू द एक्वायर्ड चार्ज ऑन ऑफ स्पीसीज, रेडी। सो नाउ फर्स्ट रूल, हाउ टू फाइंड द ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ ईच स्पीसीज ऑफ कंपाउंड। सो नाउ फर्स्ट रूल, हमें यहां पे फर्स्ट रूल देखना होगा, कैसे देखते हैं, चलो फर्स्ट रूल पढ़ना बाद में है, सबसे पहले उसका एग्जांपल देखना होगा हमें। ठीक है, तो यहां पे मैं आपको एग्जांपल लिख के देता हूं, बाद में आपको मैं पूछूंगा कि कौन सा ऑक्सीडेशन नंबर है यही स्पीसीज में। सपोज आई हैव सोडियम, आई हैव कैल्शियम, आई हैव मैग्नीशियम, आई हैव एल्यूमिनियम, आई हैव जिंक, राइट, आई हैव बोरोन, आई हैव फॉस्फरस, बोरोन सिर्फ लिख रहा हूं, बाद में यहां पर लिखता हूं, आई हैव ओ टू, आई हैव एन टू, आई हैव एच टू, I have P4, I have S8, okay? So you can see, we have atoms or neutral molecules,
So what is the oxidation number of each species of this example? So you can see here, what is the charge on this sodium? Actually, this is the neutral atoms, right? So what is the charge on this sodium? Zero. So the oxidation number of this neutral atom is zero. Oxidation number of this neutral atom is zero because the charge on the calcium is zero. जो भी charge होगा वही उसका oxidation number होगा. सिर्फ यही देखना है आपको. Magnesium पे कौन सा charge है? Zero. Aluminium पे भी zero. Magnesium, sorry, zinc zero. Boron zero. So all these neutral atoms, single atoms which are neutral, then the oxidation number of that neutral single atom is जीरो. ये फर्स्ट रूल आपको दिमाग में बैठा के रखना होगा. आप बोलोगे सर इससे तो इजी कुछ नहीं है, याद रह गया. मगर जब फर्स्ट रूल का यूज करना होगा, जब हम आगे न्यूमेरिकल्स को सोल्व करेंगे, रिएक्शन को सोल्व करेंगे, तब सबसे ज्यादा आप यही पॉइंट में आप बहुत ही भूल करने वाले हो. देखना एक बार, मैं आपको एग्जाम्पल भी दूंगा. मगर आपको यह दिमाग में बैठा के रखना है, ईच एंड एवरी न्यूट्रल एलिमेंट्स आइदर इट इज फ्री. All of these are neutral elements are free. It means single atoms or combined state or in combined state, where you can see combined state means here oxygen is connected with another oxygen, nitrogen is connected with another nitrogen by triple bonds, here this oxygen by double bonds. Hydrogen is connected with hydrogen by single bond. Phosphorus is connected with another 4-4-phosphorus by this bond. Sulfur is connected with another sulfurs and give the crown shape. This is S8. So all of these elements are connected with each other, so they are in combined state. But this atom, similar atom, देखिए आप यहां पे सभी के सभी एक ही है. एक सल्फर दूसरे साथ के साथ कनेक्टेड है. ओवरऑल यहां पे चारों के चारों फॉस्फरस एक दूसरे के साथ कनेक्टेड है. यहां पे दो ऑक्सीजन, दो नाइट्रोजन, दो हाइड्रोजन एक दूसरे के साथ कनेक्टेड है. दूसरे कोई हेटरो एटम नहीं है यहां पे, दूसरे वाला कोई एटम नहीं है. देयर इज नो एनी हेटरो एटम्स व्हिच आर कनेक्टेड विद ईच अदर. हियर कंबाइंड एटम्स आर सिमिलर. सो ऑल ऑफ दीज मोलिक्यूल्स ऑफ द एलिमेंट, एक्चुअली इन नेचर वी कैन गेट ऑक्सीजन इन फॉर्म ऑफ O2, राइट. In nature, we can get the nitrogen in form of N2. We can get the hydrogen in form of H2. We can get phosphorus in form of P4. And we can get sulfur in form of S8. So all of these neutral elements, if they are in combined state, but they are neutral, then each atom bears zero oxidation number. क्योंकि ये सभी के सभी के पास zero oxidation number है. So each and every species has bears zero oxidation number. So each oxygen has zero oxidation number. Each nitrogen has zero oxidation number. Hydrogen bears zero oxidation number. Each phosphorus bears zero oxidation number. Each sulfur bears zero oxidation number. In short, मैं कोई भी एग्जाम्पल लिखता हूं, अगर मैं पूछता हूं कि चलो बच्चों मैंने यहां पे लिख दिया है, एक यहां पे लिख रहा हूं मैं कॉपर, तो अभी मैं पूछूंगा कि चलो बच्चों ये कॉपर में कॉपर का ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होगा, तो आप बोलोगे सर कोई भी चार्ज नहीं है, जीरो. ठीक है, चलो जीरो. मगर मैं जब यहां पर लिखता हूं Cl2, तो आप बोलोगे सर दो Cl एटम, क्लोरीन एटम एक दूसरे के साथ कनेक्टेड है, एंड बोथ ऑफ दिस क्लोरीन एटम्स आर कनेक्टेड विथ ईच अदर, कंबाइंड विथ ईच अदर एंड फॉर्म्स न्यूट्रल मॉलिक्यूल ऑफ क्लोरीन. एंड एक्चुअली इन आवर एटमॉस्फेयर क्लोरीन इज प्रेजेंट इन फॉर्म ऑफ Cl2, डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल. सो ऑल ऑफ दिस Cl2 मॉलिक्यूल हैज जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट. सो ईच क्लोरीन पजेस्ड जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट. सो दिस इज द फर्स्ट रूल. बहुत ही सिंपल है, बहुत सिंपल. ठीक है, नेक्स्ट वन. If the sodium which is converting into the ionic species, if this sodium forms in ionic species like Na+, Ca convert into Ca+2, ionic species, Mg will convert into Mg+2 during the process. Suppose reaction ke dauran, suppose ye jitne bhi neutral species hai wo चार्ज रिक्वायर करते हैं, सपोज ड्यूरिंग रिएक्शन, वेदर इट कैन फॉर्म, इट कैन लूज और गेन इलेक्ट्रॉन ऑन द बेस ऑफ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ द
रिएक्टिव स्पीसीज, जितने भी रिएक्टिव स्पीसीज है या तो वो इलेक्ट्रॉन डोनेट करेंगे या तो वो इलेक्ट्रॉन गेन भी कर सकते हैं, मगर रिएक्शन के दौरान अगर उस पर कोई चार्ज आता है, ठीक है, ये वाला एग्जांपल भी ले लेता हूँ बच्चों, Al प्लस थ्री ले रहा हूँ यहाँ पे, सपोज जिंक है इन फॉर्म ऑफ Zn प्लस टू, बोरोन है इन फॉर्म ऑफ B प्लस थ्री, सपोज ऑक्सीजन है इन फॉर्म ऑफ O माइनस टू, या तो हाइड्रोजन है इन फॉर्म ऑफ प्लस वन, या तो फिर नाइट्रोजन हो सकता है इन फॉर्म ऑफ माइनस थ्री, या तो सल्फर भी हो सकता है इन फॉर्म ऑफ माइनस टू, फॉस्फरस इन फॉर्म ऑफ माइनस थ्री एक्चुअली, Cl इन फॉर्म ऑफ माइनस वन, एनी वन. सो यू कैन सी द आयन्स, एक्चुअली दिस आर द आयन्स. इफ द आयन फॉर्म्ड बाय सिंगल एटम, इट मीन्स मेन मोनोएटोमिक आयन, monoatomic ion, you can say the monoatomic ion, right? These are the monoatomic ion because in this ion only single atom is present which acquired positive or negative charge. So what is the oxidation number of this monoatomic ion? Equal to their charge, right? Aapne definition dekha tha. So this is the rule number 2, where oxidation number of sodium is plus 1, oxidation number of calcium is plus 2, oxidation of magnesium is plus 2, oxidation number of aluminium is plus 3, oxidation number of zinc is plus 2, oxidation number of boron is plus 3. Oxidation number of oxygen is minus 2, oxidation number of hydrogen is plus 1 because it acquired plus 1 charge. Here oxidation number of nitrogen is minus 3, here oxidation number of sulfur is minus 2, here oxidation number of phosphorus is minus 3, and here oxidation number of chlorine is minus 1. Right? So this is the rule number 2. You can see, for ions composed of only one atom, ek hi atom se jo bhi ion bana hai, uska oxidation number kya hoga? Only one atom, the oxidation of state is equal to the charge of that atom, right? Okay, तो हमने दो rule complete कर लिए बच्चों. हम total 11 rule देखने वाले हैं. और ये जो मैं rule लिख रहा हूँ, ये सभी के सभी आपकी textbook में नहीं दिए गए होंगे शायद. कहीं सारे दिए. ये जो rule है, ये वाला और दूसरा वाला, वो आपके textbook में दे दिया है, तीसरा वाला नहीं दिया है. Total textbook में सिक्स रूल NCERT में 6 रूल ही दिए गए हो, और हम देखने वाले हैं टोटल 11. मतलब आप सोच सकते हो हम ज्यादा देखने वाले हैं. और हम जो रूल देखने वाले हैं वो 11 के 11 रूल आपको अगर पल्ले पड़ गए, इफ यू कैन अंडरस्टैंड द टोटल 11 रूल्स फॉर द फाइंडिंग द ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ एनी स्पीसीज, देन यू कैन सोल्व द एनी क्वेश्चन विच आर आस्क्ड ऑन द बेसिस ऑफ ऑक्सीडेशन नंबर, राइट? आपको वो ठीक से पढ़ना. अभी तो हमने दो देख लिए. एक, कोई भी न्यूट्रल एटम होगा या तो पॉली एटॉमिक एटम, और वो सभी के सभी एटम सेम है, मतलब मॉलिक्यूल फॉर्म में जो नेचर में मिलता है, वो सभी के सभी न्यूट्रल स्पीसीज के ऑक्सीडेशन नंबर क्या हो गए? 0. मगर वो एटम अगर जो मोनो एटॉमिक आयन में कन्वर्ट होते हैं, इफ दे एक्वायर्ड द पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज, देन द ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ मोनो एटॉमिक आयन्स इक्वल टू देयर एक्वायर्ड चार्ज. नाउ actually my dear students, we can see some ions which are polyatomic ions. So then the what is the oxidation number of that polyatomic ion? अगर आपको पूछा जाता है कि total polyatomic ion का oxidation number क्या होगा, क्योंकि आपको दूसरे species का oxidation number find करना होगा, अगर आप polyatomic ion का oxidation number जानते हो तो आपको बहुत आसानी होगी वो question solve करने में. तो आपको मैं दिखा देता हूं. जैसे कि मेरे पास NH4 plus ion है, NH4 plus, this is the ammonium ion. What is this? Ammonium ion. So the what is the oxidation number of ammonium ion? There is plus 1, because the total oxidation number of this polyatomic ion is plus 1. Pura ka pura jo species hai, pura ka pura polyatomic species hai, polyatomic ion hai, uska total oxidation number ho jayega plus 1. Clear? Now, another example, phosphonium ion, PH4, that is the phosphonium ion, the oxidation number of phosphonium ion is plus 1. Another example, PO4 minus 3, that is the phosphate ion, the oxidation number of phosphate ion is minus 3. Suppose I have nitrate ion, NO3 minus, the oxidation number of nitrate ion is minus 1, because here overall charge of this polyatomic ion is minus 1, right? Suppose I have acetate ion, then the total oxidation number of this acetate ion is minus 1. Suppose I have C
CN minus cyanide ion, then the total oxidation number of CN minus ion is minus 1, right? So actually this is the rule. The total oxidation number of the polyatomic ion, you can see a total oxidation number of the polyatomic ion in which more than one atoms are present, then the total oxidation state of this polyatomic ion is equal to their acquired charge. ठीक है, तो आप देख सकते हो यहां पे NH4 plus का oxidation number हो गया plus 1, PO4 PH4 plus का plus 1, PO4 minus 3 का minus 3, NO3 minus का minus 1, CH3 COO minus, acetate ion का oxidation state हो गया minus 1, CN minus का हो गया minus 2. Suppose आपको याद आ जाए सर मैंने sulfate भी देखा है तो ठीक है उसका oxidation number हो जाएगा minus 2 sulfate ion का. आपको याद आता है suppose carbonate CO3 minus 2 carbonate, जैसे आप calcium carbonate magnesium carbonate देखते हो तो CO3 minus 2 carbonate ion का oxidation state हो जाएगा minus 2, clear? That is the third rule. The total oxidation number of polyatomic ion. The total oxidation number of polyatomic ion is equals to their charge. Sure, clear? Now, let's we see the rule number 4 on the basis of the oxidation number of specifically hydrogen. चलो बच्चों अभी हम देखने जा रहे हैं रूल नंबर 4. तो रूल नंबर 4 इज द ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ हाइड्रोजन. लिसन केयरफुली बेटा, द ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ हाइड्रोजन इज प्लस 1 इन देयर कंपाउंड्स. द ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ हाइड्रोजन इज प्लस 1 इन देयर कंपाउंड्स. लाइक फॉर एग्जांपल in H2SO4, in H2SO4 the oxidation number of hydrogen always becomes plus 1. In the example of H2O, in the example of HNO3 concentrated nitric acid, in the example of hydrochloric acid, in the example of H2CO3, in the example of H2Cr2O7, in the example of H2 3PO4, in the example of HCHBr, anyone. It means the compounds in which hydrogen is present, then the oxidation state of that hydrogen will become plus 1. बच्चों याद करो हमने पहले एक बार बताया था periodic table के base पे कि oxidation स्टेट का जो रेंज है हाइड्रोजन का वो होगा हमारा प्लस 1 से माइनस 1 तक. क्यों? क्योंकि हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर है 1, ठीक है, और हीलियम का एटॉमिक नंबर है 2. तो हाइड्रोजन क्या करेगा, हीलियम जैसा होने के लिए क्या, या तो वो एक इलेक्ट्रॉन गेन करेगा, इफ इट गेन वन इलेक्ट्रॉन देन इट विल बिकम माइनस 1, और इट विल लूज द वन इलेक्ट्रॉन इट विल बिकम प्लस 1. सो इन मोस्ट ऑफ केसेस, please listen carefully, in most of cases the oxidation number of hydrogen always become plus 1 in their compound, but exceptionally in some cases like metal hydrides the oxidation number of hydrogen is minus 1 too, minus 1 also, right? It means in hydride compounds oxidation state of hydrogen is minus 1, hydride. Because if we know the H plus as a proton, then H minus also known as hydride ion. H plus is proton ion and H minus is hydride ion. So in hydride like H minus, in hydride compounds the oxidation state of hydrogen is minus 1. So the question is, sir, how can we know the compound of that hydrogen is hydride or not? Or how can we know when hydrogen gain plus 1 and when hydrogen gain minus 1? Actually we know that in hydride compound of the hydrogen, hydrogen gain minus 1. But how can we know that compound is hydride or not? So the simple trick is, I am giving you the simple, very simple trick.
जैसे हमने वो पीरियोडिक टेबल के बेस पे जैसे हमने वो लिखा था ऑक्सीडेशन स्टेट की रेंज, वही बेस पे आपको दिखाता हूं। मैंने आपको बोला था कि यहां जो हाइड्रोजन है, हम जैसे यहां पे लेफ्ट साइड से राइट साइड तरफ जाते हैं, देखो ना बच्चों, लेफ्ट साइड से राइट साइड की ओर जाते हैं, वैसे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ जाती है, इलेक्ट्रॉन गेनिंग कैपेसिटी बढ़ जाती है। हमने अगले लेक्चर में डिस्कशन किया था, इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर मेथड के बेस में था, वहीं पे दूसरे लेक्चर में। अगर आपको याद नहीं है तो प्लीज ये वीडियो को पॉज कर दो, आगे मत बढ़ो, और दूसरा लेक्चर जो है रेडॉक्स वाला है उसको आप रिपीट करो, ठीक है। सो यहां पे मैं आपको एक सिंपल ट्रिक देने जा रहा हूं बच्चों, एक बात याद रखना, द एलिमेंट्स ऑफ, यहां पे लिख देता हूं, द एलिमेंट्स ऑफ ग्रुप नंबर 1 to 13, द एलिमेंट ऑफ ग्रुप नंबर 1 to 13 आर लेस इलेक्ट्रो नेगेटिव देन हाइड्रोजन। द एलिमेंट्स ऑफ ग्रुप नंबर 1 to 13 आर लेस इलेक्ट्रो नेगेटिव देन हाइड्रोजन एंड द एलिमेंट of group number 14 to 17, हमने 18 यहां पे इसलिए नहीं लिखा क्योंकि 18 वाला तो inert gas है, वो कहां react करने वाला है किसी के साथ। So the element of group number 14 to 17 are more electro negative than hydrogen। अगर ये बात आपके दिमाग में घुस गई तो समझ लो कि आपने बाजी मार ली। देखिए, ग्रुप नंबर 1 to 13 लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव देन हाइड्रोजन एंड ग्रुप नंबर 14 to 17 मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव देन हाइड्रोजन, इट मींस द एलिमेंट्स ऑफ ग्रुप नंबर 14 टू 17 आर मोस्ट इलेक्ट्रॉन अट्रैक्टिव, इलेक्ट्रॉन गेनर देन हाइड्रोजन। तो ये सभी के सभी क्या करेंगे कि अगर हाइड्रोजन इन लोगों के साथ जुड़ गया ना, सोचो अगर ये कार्बन इन लोगों के साथ जुड़ गया और हाइड्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ये सभी से कम है ना, देखिए यहां पे लिख दिया मैंने, तो व्हेन द हाइड्रोजन विल रिएक्ट विद द एलिमेंट्स ऑफ ग्रुप नंबर 14 टू 17 ड्यू टू द लेस इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ हाइड्रोजन, हाइड्रोजन विल गेन प्लस वन चार्ज बिकॉज ये हाइड्रोजन इलेक्ट्रॉन देने वाला हो जाएगा क्योंकि ये सभी के सभी मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव हाइड्रोजन से, हाइड्रोजन को छोड़ने वाले नहीं है, लूट लेंगे इलेक्ट्रॉन को हाइड्रोजन के, ठीक है। तो आप ये लिख सकते हो, सो हाइड्रोजन शो प्लस वन ऑक्सीडेशन नंबर विथ With this elements, ठीक है, मतलब कि अगर हाइड्रोजन ये एलिमेंट के साथ कनेक्टेड है तो समझ लो कि वो हाइड्रोजन प्लस वन ही देगा क्योंकि प्लस वन और माइनस वन के सिवा हाइड्रोजन की औकात ही नहीं है कि वो दूसरा इलेक्ट्रॉन ऑक्सीडेशन नंबर बना पाएगा क्योंकि उसके पास एक ही इलेक्ट्रॉन है, जो भी करना है वो एक ही से करना है, या तो एक एक्स्ट्रा ले लेना है या तो एक निकाल के प्लस वन हो जाना है, ठीक है। So if hydrogen is connected with the group elements of group number 14 to 17, then it will show the positive charge plus 1 because hydrogen is less electronegative. But the elements of group number 1 to 13, they are less electronegative than hydrogen. If these elements are connected with hydrogen, यहाँ पे hydrogen की चलेगी। Hydrogen बोलेगा अबे सालो, ओ का तो है नहीं इलेक्ट्रॉन खींचने की, अब हाइड्रोजन के साथ ये बहुत मेटल मेटल चिल्लाते हो सभी के सभी,
बहुत ऐसे बोलते हो, हम रिएक्टिव मेटल है, रिएक्टिव मेटल आ जाओ आपके सब मेरे सामने, आपके इलेक्ट्रॉन खींच लेता हूँ। हाइड्रोजन है ना, वो इन लोगों के सामने बाप बन के फिरेगा, क्योंकि हाइड्रोजन की इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी इनसे ज्यादा है। अगर इन लोगों के साथ हाइड्रोजन जुड़ गया ना, तो हाइड्रोजन इन लोगों के इलेक्ट्रॉन खींच लेगा। अगर हाइड्रोजन इलेक्ट्रॉन खींच लिया तो क्या हो गया, माइनस वन चार्ज। ठीक है, so if the hydrogen will connect with the elements of group number 1 to 13, it will show the minus 1 charge. Remember this sentence. So hydrogen show minus 1 oxidation number with these elements. क्लियर? तो अभी बच्चों आप देख लो, अभी ये रूल देखो तो आपको समझ में आ जाएगा कि यहां पे H2SO4 है ना, तो H2SO4 का एक्चुअली स्ट्रक्चर बच्चों ऐसा है, सल्फर डबल बोन O डबल बोन O OH OH। तो अभी देखो ये हाइड्रोजन किसके साथ जुड़ा है, अभी यहां तो आप समझ नहीं पाओगे शायद अगर आपको स्ट्रक्चर का पता नहीं है, मगर अभी ये H2SO4 का स्ट्रक्चर देख लो। यहां पे हाइड्रोजन इज कनेक्टेड विद द ऑक्सीजन and the oxygen is the element of group number 16, so it is more electronegative than hydrogen, then it will becomes minus charged species and hydrogen will show the plus 1 oxidation number, right? So this is the rule. Here in H2O oxygen is connected with the hydrogen, so oxygen is more electronegative, so it will show the minus charge and hydrogen will show the plus 1 charge. Hydrogen always give plus 1 oxidation number because it has only one oxidation, one electron, whether it can release, either it can release or gain one electron. यहाँ पे HNO3 का स्ट्रक्चर अगर मैं ड्रॉ करता हूं तो HNO3 का स्ट्रक्चर हो जाएगा N डबल बोन O डबल बोन O एंड OH। यहाँ पे हाइड्रोजन है वो भी ऑक्सीजन के साथ कनेक्टेड है, तो मैंने आपको पहले ही बताया कि अगर हाइड्रोजन इन लोगों के साथ कनेक्टेड है तो ये सभी के सभी इसका इलेक्ट्रॉन खींच लेंगे और हाइड्रोजन का प्लस वन बना देंगे। तो ठीक है, यहाँ पे ऑक्सीजन के साथ कनेक्टेड है तो यहाँ पे भी हाइड्रोजन हो जाएगा प्लस वन। ठीक है, सो हाइड्रोजन विल शो द प्लस वन ऑक्सीडेशन नंबर। हियर हाइड्रोजन इज कनेक्टेड विद क्लोरीन, क्लोरीन इज द ग्रुप एलिमेंट ऑफ ग्रुप नंबर 17, इट इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, सो इट विल गेन इलेक्ट्रॉन ऑफ हाइड्रोजन एंड हाइड्रोजन शो द प्लस वन चार्ज। एज इट इज हियर इन H2CO3, हाइड्रोजन इज कनेक्टेड विथ ऑक्सीजन नॉट विद द कार्बन, बिकॉज द स्ट्रक्चर ऑफ दिस H2CO3 इज OH OH, so here hydrogen is connected with oxygen and which show the plus one charge. As it is here hydrogen is connected with oxygen like this structure, aise hi yahan pe iska structure ho jayega Cr double bond O double bond O O Cr double bond O double bond O, yahan pe ho jayega OH aur yahan pe ho jayega OH। तो ये हाइड्रोजन ऑक्सीजन के साथ कनेक्टेड है तो यहाँ पे भी हाइड्रोजन प्लस वन हो जाएगा। H3PO4 का स्ट्रक्चर ड्रॉ करता हूँ, P डबल बोन O, यहाँ पे OH OH OH, तो ये स्ट्रक्चर भी आप देख सकते हो हाइड्रोजन हो जाएगा ऑक्सीजन के साथ कनेक्टेड, तो यहाँ पे भी हाइड्रोजन प्लस वन बताएगा। HBr में तो हाइड्रोजन प्लस वन ही देख सकते हो यहाँ पे, क्योंकि Br तो ग्रुप नंबर 17 में है, तो ये हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन खींच लेगा, हाइड्रोजन हो जाएगा प्लस वन हमारा। मगर ये बात देखो, if the elements of group number 1 to 13 are connected with the hydrogen, then due to the less electronegativity of that elements group number 1 to 13, they will show the positive charge and hydrogen will gain one electron from that reactive metals because they are metal. तो हाइड्रोजन हो जाएगा माइनस वन, यहां पे हाइड्रोजन की चलेगी पूरी की पूरी, सभी को बताएगा निकालो अपना अपना इलेक्ट्रॉन, बहुत हवा मार रहे थे सब। ठीक है, so the compound in which the elements of group number 1 to 13 are connected with the hydrogen, then that compounds are known as hydride compound. Wo hydride ban jayega kyunki usme hydrogen hoga, wo minus 1 hoga, right? To hum example lete hain like lithium hydride. यहाँ पे देखो लिथियम के साथ हाइड्रोजन हो गया तो हाइड्रोजन हो जाएगा हमारा माइनस वन, सो द ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ हाइड्रोजन इज माइनस वन। ठीक है, हम हाइड्रोजन की बात कर रहे हैं बच्चों, देखिए मैंने यहाँ पे सभी इंडिकेट किया हुआ है हाइड्रोजन को, सपोज सोडियम हाइड्राइड, देन द ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ हाइड्रोजन इज माइनस वन। सपोज कैल्शियम हाइड्राइड CaH2, द ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ हाइड्रोजन इज माइनस वन। आपको सिर्फ यही देखना है, अगर आपको कोई पूछता है कि व्हाट इज द ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ हाइड्रोजन, तो आपको यही दिमाग जहन में रखनी है, ये हाइड्रोजन कहां पे कनेक्ट हुआ है, या तो वो प्लस वन होगा या तो माइनस वन होगा, मगर है कहां पे, वो
14 से 17 के एलिमेंट के साथ कनेक्टेड है या तो 1 से 13 के एलिमेंट के साथ कनेक्टेड है, तो आपको सिर्फ वही देखना है और उसके जेन में रख के आपको डिसाइड करना है कि वो प्लस वन है या माइनस वन है। अभी आपको एक्स्ट्रा एग्जांपल देता हूँ, शायद BeH2 बेरिलियम हाइड्रेट, तो यहाँ पे भी हाइड्रोजन हो जाएगा हमारा माइनस वन, AlH3 यहाँ पे भी हाइड्रोजन हो जाएगा हमारा माइनस वन, ठीक है, BH3 यहाँ पे भी हाइड्रोजन हमारा हो जाएगा माइनस वन, ठीक है। मगर मैं NH3 लिखता हूँ, सपोज NH3 लिखता हूँ, तो N कहाँ पे है, ग्रुप नंबर 15 में, तो यहाँ पे N वाला है वो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो हाइड्रोजन हो जाएगा लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव, तो हाइड्रोजन ऑक्सीडेशन स्टेट आएगा प्लस वन, ठीक है। तो ये एग्जांपल हमें कहाँ लिखना होगा, यहाँ पे नहीं, यहाँ पे लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ NH3 एमोनिया हाइड्रोजन सो द प्लस वन चार्ज। सो दिस इज द शॉर्टकट ट्रिक, अगर आपको ये दिमाग में है तो ये रूल कहां आपको याद रखना पड़ेगा, अब आप बताओ मुझे, ठीक है। सो वी कंप्लीट द फोर रूल, टोटल फोर रूल्स टू फाइंड द ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ एलिमेंट्स ऑफ द कंपाउंड, रेडी। सो अगर बच्चों आपको ये लेक्चर अच्छा लगा, आपको मेरे पास पढ़ने में अच्छा लगता है, आप सभी के सभी टॉपिक अगर क्रिस्टल क्लियर हो जाते हो, तो प्लीज मेरे वीडियोज को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो और आपके कमेंट्स जरूर लिखना, ठीक है। अगर आपको कोई भी दिक्कत परेशानी होती है किसी भी टॉपिक पे, कोई भी बात पे जरा सा भी डाउट है, तो प्लीज आप मुझे जरूर इन्फॉर्म करना, आप मुझे व्हाट्सअप भी कर सकते हो मेरे नंबर पे, ठीक है। सो अगले लेक्चर में वापस मिलते हैं दूसरे रूल के साथ, रूल नंबर 5 के साथ, तब तक रजा लूंगा आपसे, गुड बाय, टेक केयर, जय श्री कृष्ण।